लेट इस स्टार्ट विथ द टॉपिक मल्टीमीडिया सिस्टम आर्किटेक्चर। IMA वर्क स्टेशन नेटवर्क मल्टीमीडिया सिस्टम आर्किटेक्चर। मल्टीमीडिया एप्लीकेशन कैन बी कैटेगराइज एज लाइव और ऑर्केस्ट्रेटेड। ऑर्केस्ट्रा बोलते हैं ना आप लोग, ऑर्केस्ट्रेटेड। लाइव एप्लीकेशन आर दोज विच इन्वॉल्व्स इंटरेक्शन अमंग द यूजर्स of the application, such as video conferencing is what live application, and data is generated and reproduced on the fly. And what is orchestrated application? Orchestrated applications are those that reproduce the multimedia data that was previously generated and stored in some medium where the user can control and restart the play. Like YouTube आप लोग जो देखते हैं वो orchestrated application में आता है। Example is what pay per view। For example आप लोग Jio का movie, Jio movie है, और फिर आपका business presentation also comes under this। So these are what orchestrated application। Then in order to satisfy the requirement of these different category of application, because different category of applications are there, so a range of multimedia system architecture is required with different emphasis on the capabilities of individual component. So but because different types of applications are there, so based on applications architecture is required. Based on the application, different architecture is what required. We will study a general architecture. It is called is what real time multimedia architecture. So over here, if you see, there are four layer. Let me open in. Jam. This is the jam board. So I can over here I can use the this laser also. So if you see, there are standalone system. There can be server. There can be this server. Then there can be a network. So this is the architecture. In the standalone system, four layers are there. One, two, three, and this is the fourth one, application. So similarly on the server also four layers are there, and on the networked system also there are four layer. You can see 1 2 3 and three, and this is the fourth layer. Okay, so this system can be multimedia system can be either a standalone like this standalone system, or it can be a network system. The architecture of a standalone system versus a network multimedia system are similar. If you see over here, four layers are there in the standalone, and if you see the networked over here also, there are four layers. So both the system have four layer, but minor difference is what over here in the standalone there is a database and storage device, and in the network subsystem we will see different things like asynchronous transmission mode, and then Ethernet. All this come under the network subsystem. So the architecture of the only difference being the presence of a storage subsystem versus a network subsystem at the lowest level. So this is what just I have explained. At the lowest layer, जो नीचे की layer है, सिर्फ वहीं पर difference है, जो आपका standalone PC है और जो networked PC है, multimedia का networked PC है, उसमें सिर्फ first layer में difference है. A networked multimedia server would incorporate both system, both subsystem, and if you see the server, so in the server system, you can have what standalone PC also, see over here, and you can have a network subsystem also.
So in the server, both stand alone at the lower layer, stand alone subsystem is also there, and network subsystem is also there in the server. The storage subsystem consists of databases. In the standalone system, if you see, it consists of what? Databases to organize and keep track of the various multimedia objects that make up a given presentation. Are you able to hear now, everyone? Everyone able to hear? I want to confirm. Yes, na? Okay. Okay. So let me continue na. Thank you. Thank you. और वो मार्कर जैम बोर्ड में मार्कर दिखता है, मैं जो मार्कर से ये कर रहा हूँ, ये जैम बोर्ड पे लेजर यूज कर रहा हूँ, लेजर चल रहा है, दिख रहा है वो भी? यस सर. हाँ ओके. थैंक यू थैंक यू. सो द स्टोरेज सब सिस्टम, दिस इज द स्टोरेज सब सिस्टम ऑफ द स्टैंड अलोन. दिस कंसिस्ट ऑफ डेटाबेसेस टू ऑर्गेनाइज एंड कीप ट्रैक ऑफ द मल्टीमीडिया ऑब्जेक्ट. सो इन दिस डेटाबेस what is stored? Multimedia object is stored in this database that make up a given presentation and storage device that the database and media content reside in. So in this database all the media content is reside in this database. So this is what multimedia database. In the standalone storage subsystem mein jo bhi database hai wo kaun sa hai? Multimedia database hai. And this is the layered architecture. Just I have told you, the real-time architecture is the layered architecture where the lower layer provides the services that are utilized by higher layer. So this lower layer provides the services to the higher layer. So all the lower layer provide the services to higher layer. Like OSI reference model, आप लोगों को पता है. So similar to that only. Using the real-time multimedia architecture, we can analyze different aspects of multimedia systems by mapping their functions to one or more layer in the architecture. Storage subsystem over here, you can see that in the server there is what? Storage subsystem. Here also there is a storage subsystem in the standalone PC. Storage subsystem and network subsystem in the layer one. Network subsystem is over here. These services are central to the functioning of the multimedia system and is normally provided as a part of the operating system services. So this subsystem is what provided by operating system. And a storage subsystem over here, and network subsystem over here, it is provided by what? It is a part of operating system. This network subsystem is nothing but part of the operating system, and over here storage subsystem is a part of operating system. Then we move to the layer 2, end-to-end QoS control. If you see, it is there on all the on the standalone PC and on the server also, end-to-end quality QoS control, and it is there in the network system also. This layer deals with maintaining connections between the source of multimedia content and destination. So this is what source and destination mein connection ke liye ye layer, second layer use ho rahi hai to maintain the connection. For standalone system, the source originates from the multimedia database. So standalone mein source kahan se originate karega? Multimedia database se. While the network system source from the multimedia server. Aur network system mein source aapka kya hoga? Multimedia server. The connection provide a logical link between the source and destination to provide a reliable channel of multimedia content with specified quality of services. Quality of services यहाँ पर क्या है? Delay नहीं होना चाहिए,
डिले जिटर नहीं होना चाहिए, पैकेट लॉस वगैरह नहीं होना चाहिए। ये क्वालिटी ऑफ सर्विसेज सेकेंड लेयर जो है चेक करती है, ताकि प्रॉपर स्मूथ वीडियो आपका या मल्टीमीडिया कंटेंट क्या हो सके, ट्रांसफर हो सके ऑन अ नेटवर्क या इंटरनेट पे। तो ये जो है ये कौन देखता है, क्वालिटी ऑफ सर्विसेज सेकेंड लेयर में। देन द थर्ड लेयर इज व्हाट, मीडिया मैनेजमेंट। दिस इज द थर्ड लेयर, इट इज ऑल्सो देयर अ सिमिलर लेयर इज अवेलेबल ऑन ऑल द थ्री सिस्टम। जेनरिक मल्टीमीडिया सर्विसेज सच एज मीडिया सिंक्रोनाइजेशन एंड मीडिया स्ट्रीम मैनेजमेंट आर प्रोवाइडेड बाय थर्ड लेयर। तो मीडिया सिंक्रोनाइजेशन, ये थर्ड लेयर का क्या काम है, दो काम है, एक तो मीडिया सिंक्रोनाइजेशन और मीडिया स्ट्रीम मैनेजमेंट। ये दो काम जो है आपका थर्ड लेयर का है। दिस इंश्योर्स दैट द टेम्पोरल एंड स्पेशियल रिलेशनशिप अमंग द वेरियस मल्टीमीडिया स्ट्रीम्स आर मेंटेन्ड फॉर द सिस्टम। ठीक है, तो ये आपका शॉर्ट में कवर किया है। अभी इफ यू सी, सो नाउ इन डिटेल वी विल सी, नाउ इट इज इन डिटेल दिस मीडिया मैनेज। तो थर्ड, मीडिया सिंक्रोनाइजेशन इज द प्रोसेस ऑफ एडजस्टिंग द रिलेटिव टाइमिंग ऑफ मीडिया इंफॉर्मेशन। तो दिस थर्ड लेयर, व्हाट थर्ड लेयर डज, इट डज व्हाट, प्रोसेस ऑफ एडजस्टिंग द रिलेटिव टाइमिंग ऑफ द मीडिया इंफॉर्मेशन। नाउ लेयर वन, वी विल स्टडी द लेयर वन इन मोर डिटेल। स्टोरेज डिवाइसेस यू हैव सीन एट द लेयर वन, सो यू कैन सी दैट देर इज स्टोरेज डिवाइसेस एट द लेयर वन। तो द स्टोरेज सब सिस्टम कंसिस्ट ऑफ अ डेटा मैनेजमेंट कंपोनेंट, डेटा बेस एंड अ स्टोरेज डिवाइस दैट प्रोवाइड द फिजिकल स्टोरेज। तो दिस टू थिंग्स आर देयर, मीडिया सच एज हार्ड डिस्क, रेड, देन ऑप्टिकल ऑप्टिकल जुक बॉक्स। द पैरामीटर ऑफ इंटरेस्ट आर थ्रूपुट, एक्सेस टाइम एंड स्टोरेज कैपेसिटी। मैनेजमेंट ऑफ स्टोरेज डिवाइसेस इज द टास्क ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। तो दिस आर द टास्क ऑफ व्हाट, फर्स्ट लेयर। ओके, इन द फर्स्ट लेयर वी विल नाउ स्टडी द डेटा बेस। फॉर स्टैंड अलोन सिस्टम द फाइल सिस्टम प्रोवाइडेड बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम कैन बी यूज टू इम्प्लीमेंट अ सिंपल डेटा बेस बेस्ड ऑन अ हायरार्किकल डायरेक्टरी स्ट्रक्चर। यानी अगर आपका सिर्फ डायरेक्टरी स्ट्रक्चर में आप फाइल सिस्टम का यूज़ करके अगर आप डेटाबेस बनाना चाह रहे हो मल्टीमीडिया का, तो नॉर्मली आप फोल्डर बनाओगे, डायरेक्टरी बनाओगे, उसके अंदर आप जो है एक इमेज की डायरेक्टरी बना सकते हो, तो और उसमें अलग से एक और फोल्डर बना दिया, उसमें आप वीडियो स्टोर कर रहे हो नॉर्मली जैसे हम लोग करते हैं, उसमें अलग फोटोज डाल रहे हैं हम लोग। तो ये सब ऐसे भी हम लोग डेटाबेस हम लोग जाके माई कंप्यूटर पे डीकॉलन पे गए, वहाँ पे ऐसे डायरेक्टरी बना बना के कर सकते हैं। लेकिन दैट इज व्हाट नॉट फॉर रिट्रेवल पर्पस, दैट इज नॉट फिजिबल। अगर आपको कुछ सर्च करना है उसमें, तो यू वहाँ पर आप माई कंप्यूटर में डाल के इमेज का नाम याद रहेगा तो सर्च कर सकते हो, लेकिन ऑब्जेक्ट थ्रू ऑब्जेक्ट यू कैन नॉट सर्च। यानी एक मल्टीमीडिया के बीच में, एक इमेज के बीच में अगर ऑब्जेक्ट है, अगर वो आपको सर्च करना है, तो फिर आपको ये डेटाबेस जो स्टैंड अलोन सिस्टम का डेटाबेस है ना, दिस कैन नॉट बी यूज। तो इन कंट्रास्ट एक्चुअल डेटाबेस, ओके, दिस डेटाबेस इज व्हाट रिक्वायर फॉर सर्चिंग। द एक्चुअल डेटाबेस आर यूज टू मैनेज द डिफरेंट मीडिया कंटेंट जनरेटेड फॉर मल्टीपल मीडिया प्रेजेंटेशन, स्पेशली फॉर मीडिया सर्वर। द चॉइस ऑफ डेटाबेसेस आर इम्पॉर्टेंट सिंस मोस्ट ट्रेडिशनल रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम आर नॉट एबल टू हैंडल मल्टीमीडिया कंटेंट। तो दिस IDBMS है ना, वो उसमें एक आइडिया है ब्लॉक करके, डेटा डेटा टाइप है उसके थ्रू हम लोग कर सकते हैं, लेकिन है ना वो सर्चिंग में फिर इतना हेल्पफुल नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है कि रिलेशनल DBMS आर नॉट एबल टू हैंडल मल्टीमीडिया कंटेंट विच आर फ्री फॉर्म एंड मच लार्जर साइज,
देन व्हाट कैन बी स्टोर्ड इन द नॉर्मल डेटाबेस। तो अगर मल्टीमीडिया इमेज स्टोर करने जा रहे हो या ऑडियो स्टोर करने जा रहे हो या वीडियो अगर डेटाबेस में स्टोर करने जा रहे हो, तो उसके लिए तो आपका RDBMS जो है फिजिबल नहीं है, क्योंकि इसकी साइज बहुत ज़्यादा होती है। नॉर्मल रिलेशनल डेटाबेसेस आर नॉट एबल टू हैंडल द डिफरेंट मीडिया टाइप सच एज टेक्स्ट, ग्राफिक्स, ऑडियो एंड वीडियो, एज वेल एज द नॉन स्टेशनरी नेचर ऑफ ऑडियो एंड वीडियो स्ट्रीम्स। मोस्ट RDBMS आर डिजाइन फॉर बैच एंड नॉन रियल टाइम ऑपरेशंस। तो RDBMS आपका मल्टीमीडिया के लिए बना ही नहीं था, ठीक है? तो मल्टीमीडिया तो बाद में जब डेटा इतना जनरेट होने लगा आपका, और कैमरास और ये सब जो है चीप हो गए, उसके बाद जो है मल्टीमीडिया डेटा, फिर फेसबुक और सोशल मीडिया आया, उसके बाद मल्टीमीडिया डेटाबेस का यूज़ बढ़ गया। तो इसलिए RDBMS पहले नहीं बना था उसके लिए। हवेवर एक्सटेंशन टू RDBMS हैव बीन इम्प्लीमेंटेड। फिर बाद में जब ये डेटा, ये सिग्नेचर वगैरह स्टोर करने की जरूरत हुई, तो एक एक्सटेंशन बनाया, दैट इज कॉल्ड एज ब्लॉब, बाइनरी लार्ज ऑब्जेक्ट। ये RDBMS में एक एक्सटेंशन है। दिस कैन बी यूज टू स्टोर मल्टी मीडिया इंफॉर्मेशन। ब्लॉब जो है आपका एक डेटा टाइप है, तो इसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, एक कॉलम बना सकते हो RDBMS में, जिसको ब्लॉब डेटा टाइप आप दोगे, और फिर उसके थ्रू आप कोई इमेज स्टोर कर सकते हो। दिस इज ऑफन इम्प्लीमेंटेड एज अ सेपरेट स्टोरेज सर्वर फॉर मैनेजिंग दोज टाइम सेंसिटिव कंटेंट। सो इफ यू सी दिस ऑडियो इज टाइम सेंसिटिव कंटेंट, वीडियो इज वॉट टाइम सेंसिटिव कंटेंट, बट योर टेक्स्ट इज वॉट नॉट टाइम सेंसिटिव कंटेंट। एंड सो दिस इज ऑफन इम्प्लीमेंटेड एज अ सेपरेट स्टोरेज सर्वर फॉर मैनेजिंग दोज टाइम सेंसिटिव कंटेंट एंड लिंक टू द ऑब्जेक्ट आर स्टोर्ड इन अ नॉर्मल RDBMS टेबल फॉर एक्सेस। तो आपका क्या हो जाता है कि एक सर्वर पे आपका इमेज स्टोर हो जाएगा डेटाबेस में ही, अगर ओरेकल का डेटाबेस है तो उसमें आपकी इमेज स्टोर हो जाएगी, और वो इमेज का लिंक जो है वो टेबल में स्टोर होगा, RDBMS के टेबल में। तो फिर वो लिंक के थ्रू फिर आप उसको एक्सेस कर सकते हो। तो RDBMS में ये एक एक्सटेंशन है मल्टीमीडिया को स्टोर करने के लिए। हाउएवर सर्चिंग द कंटेंट ऑफ इंडिविजुअल ब्लॉग्स इज नॉट पॉसिबल एज द RDBMS डज नॉट अंडरस्टैंड हाउ टू इंटरप्रेट द कंटेंट ऑफ द ब्लॉग्स। यानी अगर आपने एक इमेज डाला, उसमें बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं, सपोज एक क्रिकेट का इमेज डाला, उसमें आपको बॉल भी दिख रहा है, स्टैम्प भी दिख रहा है, और ग्राउंड भी दिख रहा है, और उसमें अंपायर भी है, प्लेयर्स भी हैं। तो अगर आप उसमें से बॉल को सर्च करना चाहते हो कि बॉल अभी कहाँ पर है, तो या आप उसमें स्टैम्प को सर्च करना चाहते हो प्रॉपर लोकेशन, तो ये जो है आप इसमें ऑब्जेक्ट को सर्च नहीं कर सकते हो, अगर ये आपने RDBMS में स्टोर किया है, तो ये इसका प्रॉब्लम है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मल्टीमीडिया डेटाबेस प्रोवाइड एनकैप्सुलेशन। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मल्टीमीडिया डेटाबेस का एक बेनिफिट क्या है, वो एनकैप्सुलेशन प्रोवाइड करता है। तो बिकॉज ऑफ दैट सर्चिंग इज नॉट पॉसिबल, सर्चिंग ऑफ ऑब्जेक्ट इज पॉसिबल फॉर द डेटा इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मल्टीमीडिया डेटाबेस प्रोवाइड एनकैप्सुलेशन फॉर द डेटा रिगार्डलेस ऑफ द मीडिया टाइप एंड इंटीग्रेट एक्सेस मेथड फॉर सर्चिंग एंड मैनिपुलेटिंग द डेटा एज अ पार्ट ऑफ स्टोर्ड ऑब्जेक्ट। तो बिकॉज ऑफ दिस, बिकॉज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मल्टीमीडिया डेटाबेस इनकेप्सुलेट द ऑब्जेक्ट, सो इट इज पॉसिबल टू सर्च द पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट इन एन इमेज इफ इट इज स्टोर्ड इन द मल्टीमीडिया डेटाबेस। सो इफ यू सी ओवर हियर, देयर इज व्हाट मल्टीमीडिया डेटाबेस, मल्टीमीडिया सर्वर इज देयर, रियल टाइम मीडिया सर्वर, यू कैन सी रियल टाइम मीडिया सर्वर, ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर इज देयर, ओवर हियर देयर आर क्लाइंट, क्लाइंट कैन सर्च, दिस इज द डायरेक्टरी सर्विस, जो पहला मैं बता रहा था कि आप डायरेक्टली हार्ड डिस्क वगैरह पे स्टोर कर रहे हो, तो ये डायरेक्टरी सर्विस है। तो और बाकी क्लाइंट कैन सर्च फॉर द ऑब्जेक्ट ऑल्सो, फेस अगर सर्च करना है फेस या फिंगरप्रिंट सर्च करना है, तो दैट कैन क्लाइंट सर्च।
फ्रॉम द मल्टीमीडिया डेटाबेस। सो उसके लिए अभी फिर डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स इज रिक्वायर। द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक्स आर इम्पॉर्टेंट फॉर अ मल्टीमीडिया डेटाबेस: स्टोरेज ऑफ अ वेरियस मीडिया टाइप इन अ ट्रांसपेरेंट मैनर रिगार्डलेस ऑफ टेक्स्ट, ग्राफिक्स, ऑडियो और वीडियो। तो ऑल दिस शुड बी स्टोर इन अ ट्रांसपेरेंट मैनर, हैंडल एक्सेस टू, दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मल्टीमीडिया डेटाबेस। मीन्स मल्टीमीडिया डेटाबेस शुड स्टोर वेरियस मल्टीमीडिया टाइप्स इन अ ट्रांसपेरेंट मैनर, वेदर इट इज टेक्स्ट, ग्राफिक्स, ऑडियो और वीडियो। एंड ऑल्सो मल्टीमीडिया डेटाबेस शुड हैंडल एक्सेस टू मल्टीमीडिया डेटा इन अ सुटेबल एंड टाइमली मैनर। एंड मल्टीमीडिया डेटा शुड सर्च, मीन्स थ्रू द मल्टीमीडिया डेटाबेस क्वेरी कैन बी सर्च क्वेरी कैन बी फायर्ड बाय द क्लाइंट फॉर अ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन इन अ नॉन ट्रेडिशनल मीडिया टाइप, सच एज सर्चिंग फॉर अ पर्टिकुलर फेस इन अ डेटाबेस ऑफ इमेज ऑफ डिफरेंट पर्सन। तो दिस सर्चिंग कैन बी पॉसिबल। मेंटेन ट्रांजेक्शन इंटीग्रिटी एंड वर्जन कंट्रोल फॉर ऑपरेशन इन्वॉल्विंग मल्टीमीडिया डेटा सच एज एडिटिंग अ कलेक्शन ऑफ मल्टीमीडिया ऑब्जेक्ट एंड स्टोरिंग द अपडेटेड वर्जन। तो मल्टीमीडिया डेटाबेस आपको को एडिटिंग भी प्रोवाइड करना चाहिए, और एक बार आपने उसमें एडिटिंग किया जाकर डेटाबेस में, तो जैसे आपने टेक्स्ट स्टोर किया है फिर उसको कुछ एडिट किया, तो उसके दोनों वर्जन अवेलेबल होना चाहिए। एक टेक्स्ट आपने एक ऑडियो उसमें इंसर्ट किया, फिर वो ऑडियो में आपने कुछ माइनर चेंजेस किया, कट किया, तो ओल्ड वर्जन भी स्टोर होना चाहिए और न्यू वर्जन भी स्टोर होना चाहिए। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स मल्टीमीडिया में होना चाहिए, मल्टीमीडिया डेटाबेस में। लोकेट अ स्पेसिफिक मल्टीमीडिया ऑब्जेक्ट इन अ नेटवर्क फॉर नेटवर्क ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूटेड मल्टीमीडिया सर्वर वाया डायरेक्टरी सर्विसेज एंड ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर। मिडलवेयर सच एज कॉमन ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर, ये देखो कोरबा, ओआरबी, ये सब क्या है, एंड देन डिस्ट्रीब्यूटेड कंपोनेंट ऑब्जेक्ट मॉडल। सी द डेफिनेशन ऑफ ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर, ये तीनों एक ही चीज है। कोरबा भी यही है, कोरबा इज ऑल्सो वन ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर। सो एन ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर इज वॉट इज अ मिडल वेयर विच अलाउज प्रोग्राम कॉल्स टू बी मेड फ्रॉम वन कंप्यूटर टू अनदर वाया कंप्यूटर नेटवर्क, प्रोवाइडिंग लोकेशन ट्रांसपेरेंसी थ्रू रिमोट प्रोसीजरल कॉल। दैट मीन्स अगर यहाँ से क्लाइंट ने अगर कुछ सर्च किया कोई ऑब्जेक्ट को, तो ये ओआरबी के थ्रू सर्च होगा। ठीक है, क्लाइंट ने एक ऑब्जेक्ट फेस को सर्च किया, वो ओआरबी के थ्रू सर्च होगा, लेकिन क्लाइंट को ये नहीं पता चलेगा। ये ट्रांसपेरेंट वे से नेटवर्क पे जाएगा, नेटवर्क में सर्च करके और फिर उसको फेस लाकर जो भी मैच करेगा लाकर उसको बता देगा वो पर्टिकुलर फोटोग्राफ कौन से फेस में, वो पर्टिकुलर फेस कौन से फोटोग्राफ में, वो पर्टिकुलर फोटोग्राफ क्लाइंट के सामने लाके रख देगा। तो ये ओआरबी का काम क्या है कि क्लाइंट को ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करना, कि क्लाइंट को ये नहीं पता चलेगा कि उसने सर्च कहाँ पर, कहीं नेटवर्क पे जाके सर्च करके लाया है। तो दिस इज द बेनिफिट ऑफ व्हाट ओआरबी। देन डायरेक्टरी सर्विसेज एंड ओआरबी आर डिजाइन टू अलाउ अ सिस्टम टू लोकेट अ गिवन ऑब्जेक्ट दैट एग्जिस्ट ऑन द नेटवर्क डायनेमिकली। ओके, दिस इज द टास्क ऑफ ओआरबी डायनेमिकली। दिस एनेबल द सिस्टम टू बी रिकॉन्फिगर एंड इंफॉर्मेशन टू बी स्टोर्ड एट अ डिफरेंट लोकेशन विदाउट अफेक्टिंग द ऑपरेशन ऑफ अ गिवन अप्लीकेशन दैट डिपेंड्स ऑन द सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द ऑब्जेक्ट। वट इट डज, दिस इनेबल्स द सिस्टम टू बी रिकॉन्फिगर्ड एंड इंफॉर्मेशन टू बी स्टोर्ड एट डिफरेंट लोकेशन विदाउट अफेक्टिंग द ऑपरेशन ऑफ अ गिवन अप्लीकेशन दैट डिपेंड्स ऑन द सर्विसेज प्रोवाइड बाय द ऑब्जेक्ट। So this is the benefit of the ORB. Next is what a network layer, network subsystem. This is the network subsystem over here. You can say that this is the first layer of the network
system, network system in the multimedia system, networked multimedia system. So this is what we are going to learn, network subsystem of networked multimedia system. So this is we will learn in quite detail network subsystem. The network subsystem is a critical for a real time performance of a networked multimedia presentation. So first one over here is the network component. Okay, so typical network components are information source, usually the server that is accessed by a various client. So what is the information source? It is a server, and that server is accessed by different clients. However, in a video conferencing system, each client is also an information source. तो लेकिन अगर हम लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अगर देखेंगे तो क्लाइंट भी जो है क्या है, इंफॉर्मेशन सोर्स ही है. तो इंफॉर्मेशन सिंक्स द नेटवर्क कंपोनेंट दैट कंज्यूम्स द इंफॉर्मेशन जनरेटेड बाय द सोर्स, दिस इज टिपिकली द क्लाइंट. तो इंफॉर्मेशन सिंक इज ऑल्सो वॉट, नेटवर्क कंपोनेंट. एंड इंफॉर्मेशन सिंक इज फॉर एग्जाम्पल, क्लाइंट इज इंफॉर्मेशन सिंक. So this is a second component. First component is information source and second component is information sink, and the third component is the hub. So already you people, I think you might know what is hub. So still I will show you one video also about this hub, switch and router. Your third component is switch. Fourth component is switch and fifth component is router. So these are the components of the network subsystem. So hub, what is a hub? So are all of you aware of this hub, switch and router? आप लोग को सबको पता, कुछ लोग को पता होगा. कोई एक आंसर बता सकता है मुझको कि ये तीनों में क्या डिफरेंस है? Okay, let me quickly explain the hub, switch and router, then I will play the video. And what is a bridge also you must know, networking mein hua rahega lekin fir bhi ek bar usko revise kar lenge to better hi hoga. The computer system are connected to a hub which acts as a repeater to transmit the data sent from one system to all the other system attached to the same hub. Abhi ek hub hai, usse aap स्टार टोपोलॉजी बना सकते हो. बाकी के सारे कंप्यूटर सिस्टम वो हब से कनेक्ट हो गए. अब वो हब से कनेक्ट हो गए तो हब से क्या, हब का एक प्रॉब्लम क्या है कि जब उसको डेटा सब एक सिस्टम भेजता है दूसरे सिस्टम के पास, तो हब क्या करता है कि वो सारे के सारे सिस्टम को आपका डेटा एक साथ भेजता है. यानी जो इंटेंडेड पर्टिकुलर रिसीवर है सिर्फ उसी को नहीं भेजेगा, हब जो है सारे लोग को एक साथ भेजता है. ठीक है. और सम हब फंक्शन ऐसा ब्रिज टू इंटरकनेक्ट डिफरेंट लैंड सेगमेंट और लैंड टेक्नोलॉजी एज वेल. अभी कुछ हब जो है ब्रिज के जैसा भी काम करते हैं. ब्रिज का क्या काम होता है कि सपोज आपने दो ब्रिज लगाया तो ये आपका दो दो नेटवर्क बन गया. तो अब जो डेटा ट्रांसफर करना है एक पीसी को दूसरे पीसी पे, तो वो क्या करेगा कि पर्टिकुलर ब्रिज को देगा. तो ब्रिज क्या करेगा, अभी हब तो सारे समझ लो 10 पीसी है, तो 10 पीसी में एक हब है. तो हब क्या करेगा, 10 के 10 पीसी को एक साथ डेटा ट्रांसफर कर देगा जो एक कंप्यूटर ने सेंड किया है. और अगर दो ब्रिज है और पांच पांच पीसी कनेक्टेड है, तो अगर एक सिस्टम आपका डेटा दे रहा है डेटा पैकेट, तो ब्रिज क्या करेगा कि सिर्फ पांच सिस्टम को क्या करेगा, डेटा ट्रांसफर करेगा इंस्टेड ऑफ ट्रांसफरिंग टू 10 सिस्टम. तो ये ब्रिज और हब में डिफरेंस है. और स्विच का क्या करता है कि स्विच में आपका मैक एड्रेस होता है. तो अगर एक सिस्टम अगर ट्रांसफर कर रहा है डेटा, तो वो डेटा अगर आपका स्विच के पास अगर आता है, तो स्विच क्या करता है, मैक एड्रेस देखकर पर्टिकुलर जो सिस्टम को आपका सेंड करना है वही सिस्टम को आपका पैकेट ट्रांसफर करता है.
और राउटर क्या करता है, राउटर जो है आपका इंटरनेट के लिए यूज होता है, ठीक है। आपका स्विच हब ये सब लोकल, स्विच हब ब्रिज ये लोकल एरिया नेटवर्क के लिए है, लेकिन आपका राउटर जो है आपका ये राउटर इंटरनेट के लिए वर्क करता है, ठीक है। तो ये आईपी एड्रेस पे वर्क करता है, तो जो भी डेटा आपका आ रहा है पर्टिकुलर, आपने डाउनलोड कुछ करना है तो उसमें डेटा बहुत सारे आते हैं, इंटरनेट से बहुत सारे डेटा आते हैं, लेकिन आपने कौन से आईपी एड्रेस डाला है एक्सेस करने के लिए, तो पर्टिकुलर वही आईपी एड्रेस से आप उसको एक्सेस कर सकते हो। वेयर दिस कम्स इन दिस नेटवर्क सब सिस्टम, ये कहाँ पर आता है आपको नेटवर्क सब सिस्टम, ये इफ यू सी द गूगल जैम बोर्ड, दिस इज द नेटवर्क मल्टीमीडिया सिस्टम, ओके। वी आर लर्निंग द रियल टाइम मल्टीमीडिया आर्किटेक्चर, इन दैट दिस इज द नेटवर्क सिस्टम, इन दैट द फर्स्ट लेयर इज व्हाट नेटवर्क सब सिस्टम, तो वी आर लर्निंग द कंपोनेंट्स ऑफ द नेटवर्क सब सिस्टम, ओके। इन द कंपोनेंट ऑफ द नेटवर्क सब सिस्टम व्हाट वी हैव सीन, वी हैव सीन इंफॉर्मेशन सोर्स, वी हैव सीन इंफॉर्मेशन सिंक, देन वी हैव सीन द हब, देन वी हैव सीन स्विच, देन राउटर वी हैव सीन। नेक्स्ट इज द बैकबोन नेटवर्क, अ हाई स्पीड नेटवर्क दैट इंटर कनेक्ट डिफरेंट लैन इज अ इन अ गिवन ऑर्गेनाइजेशन टूगेदर टू प्रोवाइड इंट्रा नेटवर्किंग कैपेबिलिटीज। सो दिस इज वॉट हाई स्पीड नेटवर्क दैट कनेक्ट द इंटर, दैट इंटर कनेक्ट द डिफरेंट लैन, यानी आपका इंडिविजुअल पीसी कनेक्ट नहीं करेंगे, बैकबोन नेटवर्क से आपका इंडिविजुअल पीसी कनेक्ट नहीं होगा, बैकबोन नेटवर्क में क्या होगा आपका लैन कनेक्ट होगा, है ना। बैकबोन नेटवर्क में एक लैन है पूरा, एक पूरा लैन है, और उसको अगर दूसरे लैन से कनेक्ट करेंगे आप तो ये आपका बैकबोन नेटवर्क हो जाएगा करेक्टली। नेक्स्ट इज द वैन, वाइड एरिया नेटवर्क, सो दिस इज यू ऑलरेडी नो दैट प्रोवाइड्स एक्सेस टू द इंटरनेट, ओके। वाइड एरिया नेटवर्क वेयर डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन एंड यूजर्स आर एबल टू एक्सचेंज इंफॉर्मेशन, तो राउटर के थ्रू होता है ये। द लिंक्स आर टिपिकली लो स्पीड कंपेयर टू लैंस, ऑब्वियसली लैन की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है एंड वाइड एरिया नेटवर्क की स्पीड कम होती है, एज द कॉस्ट ऑफ मेंटेनिंग दोज लिंक्स आर हाई। तो हाई स्पीड अगर आप 5 Mbps की भी लाइन लेने जाओगे तो घर के लिए वो फिजिबल नहीं है, यानी महंगा पड़ेगा। अभी आपको जो इसका मिलता है जियो वगैरह का, वो आपको 2 Mbps के अराउंड होता है, 1.5 से 2 Mbps, तो 5 Mbps की भी लाइन नहीं होती है इंटरनेट की। और नेक्स्ट वी विल मूव टू द इथरनेट। इथरनेट इज द मोस्ट कॉमन लैन स्टैंडर्ड, दिस इज द स्टैंडर्ड, ओके। इथरनेट इज व्हाट वन लैन स्टैंडर्ड, इट इज अ कनेक्शन लेस टेक्नोलॉजी बेस्ड ऑन द कंसेप्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड एक्सेस कंट्रोल, वेयर ईच सिस्टम डिटरमाइंस वेदर इट इज पॉसिबल टू ट्रांसमिट डेटा यूजिंग द करियर सेंस मल्टीपल एक्सेस विथ कोलिजन डेटा, ओके। सो दिस CSMA/CD प्रोटोकॉल, दिस इज वन ऑफ द प्रोटोकॉल, तो इफ दिस प्रोटोकॉल इज सेटिस्फाइड देन द डेटा विल बी ट्रांसमिटेड। दिस प्रोटोकॉल इज नॉन डिटर्मिनिस्टिक, वेयर अ स्टेशन इज नॉट गारंटीड एक्सेस टू द नेटवर्क विद इन अ गिवन टाइम, तो नॉन डिटर्मिनिस्टिक है, तो यहाँ पर ये टाइम बाउंड नहीं है कि ये पर्टिकुलर टाइम पे आपको नेटवर्क मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका जो प्रोटोकॉल है नॉन डिटर्मिनिस्टिक है, CSMA/CD, ओके। इंस्टेड इंस्टेड इफ द नेटवर्क ट्रैफिक इज ओवरलोडेड इट कुड रिजल्ट इन अ सिस्टम बीइंग अनेबल टू ट्रांसमिट डेटा फॉर अ इनडेफिनाइट पीरियड, अगर ट्रैफिक ज़्यादा है तो फिर डेटा आपका ट्रांसमिट भी नहीं होगा, वो आपका आपका जो कर्सर है आपने देखा होगा कि वो क्या हो जाता है कि हैंग हो जाता है। एज सच इट इज नॉट ऑप्टिमल फॉर मल्टी मीडिया एप्लीकेशन वेयर रियल टाइम डिलीवरी ऑफ इंफॉर्मेशन इज इम्पॉर्टेंट, तो ये ऑप्टिमल तो नहीं है मल्टी मीडिया के लिए, इंटरनेट
इथरनेट। हाउएवर द एडवांटेज ऑफ इथरनेट, मगर यूज होता है इथरनेट जो है मल्टीमीडिया में यूज होता है, तो एडवांटेज क्या है उसका इथरनेट का? द एडवांटेज ऑफ इथरनेट इज दैट इट इज अ ब्रॉडकास्ट टाइप नेटवर्क वेयर अ सिस्टम नीड ओनली सेंड वन फ्रेम एड्रेस टू अ गिवन ग्रुप एंड इट वुड बी रिसीव्ड बाय ऑल द इंटरेस्टेड रेसिपिएंट। तो ये आपका इथरनेट क्या है? ब्रॉडकास्ट है। Nonetheless, Ethernet-based multimedia systems have been developed using a best effort approach and by ensuring that adequate bandwidth is present to avoid the congestion problem. The evolution of Ethernet from 10 Mbps to 100 Mbps and gigabit speed helped to ensure that it will remain as a popular low-cost solution to LAN requirement. तो ये लो कॉस्ट सॉल्यूशन है लैन रिक्वायरमेंट के लिए। नाउ नेक्स्ट कंपोनेंट वी आर लर्निंग द आर्किटेक्चर, वी आर लर्निंग द रियल टाइम आर्किटेक्चर, मल्टीमीडिया आर्किटेक्चर। इन दैट वी हैव सीन देर आर स्टैंड अलोन सिस्टम, देन सर्वर सिस्टम and network system, and this is the LAD architecture. So now we have seen all this standalone we have seen, and now we are watching, we are learning the network system, network subsystem. In that we have started with the component of the network subsystem. So in the component of the subsystem, next component is what? ISDN. Component we have seen, all the components we have seen. Wide area network, this backbone network, these are the component. After component, this is also comes under Ethernet, this also comes under the network subsystem. And this ISDN is also comes under the network subsystem. What is this ISDN? In the integrated service digital network, this is called as ISDN, integrated services digital network. The P channel is the channel that carries the main data, and in ISDN D channel is the channel that carries control and signaling. Okay, so first of all you must know that what is B channel and what is D channel. Then we move to the definition of ISDN. ISDN is a connection oriented technology. So if you want to transmit the packets, so first connection is made and after that the packet is transmitted to a particular receiver. So iske liye isko kya bol rahe hum log, connection oriented technology, where system that wishes to exchange information must first establish a connection circuit among them, typically between two systems. A basic ISDN configuration provide two B channel. देखो B channel हम लोग ने देखा है पीछे कि B channel क्या होता है। What is a B channel? The B channel is the channel that carries the main data. तो B channel में आपका क्या है? Main data. तो ISDN में और D channel में आपका क्या आता है? The D channel is the channel that carries the controlling signal. So in the ISDN, a basic ISDN configuration provide 2B channel, ठीक है, उसमें 64 kbps ईच फॉर डेटा और वॉइस, एंड 1D चैनल, डी चैनल इज ऑफ 16 kbps फॉर सिग्नलिंग एंड लो स्पीड डेटा, ओके। देन ISDN इज कनेक्शन ओरिएंटेड, परफॉर्मेंस इज गारंटेड टू द यूजर फॉर रियल टाइम एप्लीकेशन। ओके, इट इज बिकॉज कनेक्शन ओरिएंटेड, तो जहाँ पर भी कनेक्शन ओरिएंटेड होगा वहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छा होगा, ऑलवेज परफॉर्मेंस विल बी गुड। हाउएवर द कनेक्शन ओरिएंटेड नेचर एंड द लिमिटेड बैंडविड्थ ऑफ ISDN चैनल मींस दैट इट इज नॉट सुटेबल एज अ बैकबोन नेटवर्क कनेक्टिंग डिफरेंट लैन। तो बैकबोन के लिए ISDN आप यूज नहीं कर सकते हो, वहाँ पे आपको स्विच ही यूज करना पड़ेगा। So ISDN is typically used for low speed WAN. So normally it is used for what? Low speed
WAN. Okay, next we move to the frame relay. Frame relay is a virtual circuit technology derived from ISDN. ISDN say frame relay derived one, and X25 that allows multiple logical connection from one LAN environment to the WAN to be carried over the same interface. It has minimum error checking and error correction capabilities. तो फ्रेम रिले में एरर चेकिंग करेक्शन कम होता है एंड बिकॉज ऑफ दैट द स्पीड इज गुड इन फ्रेम रिले हैज एंश्योरिंग द फ्रेम रिले ऑपरेट्स एट अ हाई स्पीड. तो स्पीड जो है स्पीड ऑफ द फ्रेम रिले इज व्हाट हाई एज कंपेयर टू ISDN. तो वन मोर वीडियो आई हैव ओवर हियर इफ यू वांट यू कैन सी दिस एंड दिस इज द लास्ट टॉपिक ATM asynchronous transfer mode. This is also comes under the network subsystem. So what is ATM? ATM extend to virtual circuit and QoS concept of frame relay to achieve an even higher performance networking infrastructure by specifying that all data is to be transmitted in a fixed size cell that are 53 bytes in length, means 5 byte header and 48 byte data. Okay, the fixed size cell simplify the processing of each cell as well as improve the statistical multiplexing capabilities via fine grain control over each virtual circuit and bandwidth allocation. ATM cell processing is done in hardware to achieve very high performance and throughput.